हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं जा रहा है तो कैसे ठीक करेंगे। तो इसके लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब ऊपर ऐप मैनेजमेंट या ऑल ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और अब यहाँ पर आ जाएंगे। तो अब यहाँ पर फ़ोन ऐप को ढूंढना है जिस ऐप से फ़ोन लगाते हैं। देखिए धीरे धीरे नीचे आएंगे तो ऐप मिल जाएगा। तो यहाँ पर आ चुका है, इस ऐप पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और फोर्स स्टॉप कर देना है। इतना करने के बाद अब यहाँ पर परमिशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और नीचे आ जाना है। और अब यहाँ पर चेक करना है, अगर कोई परमिशन अलाउ नहीं रहेगी उस परमिशन को अलाउ करना है। जैसे कि यहाँ पर नॉट अलाउ का ऑप्शन है, इसके नीचे जो भी परमिशन है अलाउ नहीं है तो इन पर क्लिक करना है। और अब देखिए ऊपर अलाउ का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करना है और बैक आना है तो परमिशन अलाउ हो जाएगा। इस तरह से सभी परमिशन को अलाउ कर देना। तो देखिए हमने सभी परमिशन को अलाउ कर दिया। इतना कर लेने के बाद अब बैक आना है और इसी सेटिंग्स में एक ऑप्शन है स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज का, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और अब यहाँ पर क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और ओके कर देना है। और ऐसा करने से फ़ोन से कोई नंबर डिलीट नहीं होगा। तो इतना कर लेने के बाद अब आना है बैक होम स्क्रीन पर और अब अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है। और जैसे ही इतना कर लेंगे फिर आप फ़ोन लगाएंगे और फ़ोन पर बात करेंगे तो आवाज़ जाएगी और आवाज़ आएगी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी और इस तरह ठीक कर सकते हैं। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।